हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं एक रीबॉक के बैट के, जिसमें आप देख ही सकते हो उसका टोटली टो जो है वो डैमेज है। तो दोस्तों, उसको फिक्स किया जाएगा और इसके अंदर साइड एज भी उसकी फिक्स की जाएंगी और इनसाइड ग्रेन्स। दोस्तों, काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन है इस बैट की, मगर इतनी भी नहीं कि फिक्स ना हो पाए। तो बड़ी ही उम्मीद के साथ भेजा है मिस्टर प्रवीण ने इस बैट को रिपेयर के लिए, जो कि अहमदाबाद में रहते हैं। तो फाइनली इस वीडियो के अंदर फिक्स कर दी जाएगी इसकी जितनी भी प्रॉब्लम है। दोस्तों, ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना, और हो सके तो चैनल भी सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों, एक और मैं न्यूज़ देना चाहूँगा। एक और चैनल है मेरा बैट रिपेयर हब के नाम से, फाइनली वो भी क्रिएटेड हो चुका है। दोस्तों, उसे भी सपोर्ट करें ज़्यादा से ज़्यादा। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।